यार ये बिना नींद के भी जमाई क्यों आ रही है मुझे? अरे उफ, अब तुझे देख के मुझे भी आ गई जम्हाई। पर बिना नींद के जमाई क्यों आती है? क्या लॉजिक है भाई? सिंपल है भाई, जब तू जम्हाई लेता है मेरे दिमाग के मिरर न्यूरॉन्स तुरंत एक्टिवेट हो जाते हैं। मिरर न्यूरॉन्स? क्या होता है वो? वो ब्रेन के स्पेशल सेल्स होते हैं जो सामने वाले को देख के सेम एक्शन करने लगते हैं। एंशिएंट सेटिंग है भाई, केवमैन वर्जन 1.0। एक आदमी जम्हाई ले रहा होता था, पूरी ट्राइब बोलती थी चलो भाई नैप टाइम।